क्रॉस केबल कनेक्शन में हमें जो कनेक्शन करना है उसके लिए भी रिक्वायर हमें RJ45 कनेक्टर होगा, जो कि 8 पिन वाला है। 8 पिन में हमें जो वन साइड जो कनेक्शन रखना है वो सेम रखना है, एक जिसे हमने स्ट्रेट केबल में रखा था अपना। 1 पे ऑरेंज, 2 पे हमारा ऑरेंज वाइट, 3 पे हमारा ग्रीन, 4 पे हमारा ब्लू, 5 पे हमारा ब्लू वाइट, 6 पे हमारा ग्रीन वाइट, 7 पे हमारा ब्राउन और 8 पे हमारा वाइट। यानी वन एंड हमारा सेम रखना है ऐसा स्ट्रेट केबल कनेक्शन की तरह, और अदर एंड पे सिर्फ चेंज करना है, हमें रिप्लेस करना है ऑरेंज को और ग्रीन को। यानी ऑरेंज को ग्रीन से रिप्लेस कर देना है हमें, और कुछ नहीं करना है, बाकी हमारा सेम रहना है। देखिए, सिंपल रिप्लेस करना है हमको ऑरेंज से ग्रीन को, और ग्रीन को ऑरेंज से रिप्लेस कर देना है अदर साइड पे। यानी जहाँ पे 1 पे हमारा ऑरेंज था वहाँ पे 1 पे हमारा ग्रीन आ जाएगा, जहाँ पे हमारा 2 पे ऑरेंज वाइट था वहाँ पे हमारा ग्रीन वाइट आ जाएगा, और जहाँ पे हमारा ग्रीन था वहाँ पे हमारा ऑरेंज आ जाएगा, और जहाँ पे हमारा ग्रीन वाइट था वहाँ पे हमारा ऑरेंज वाइट आ जाएगा। सिंपल रिप्लेस करना है कनेक्शन को, सिंपल पोजीशन रिप्लेस करनी है ऑरेंज को ग्रीन से अदर साइड पे। क्रॉस केबल में भी हमारा सेम है, स्ट्रेट केबल 1236, ये 4 पिन ही यूज होते हैं डेटा ट्रांसफ़र के लिए, तो ये भी 4 पिन कनेक्शन है। तो इसके लिए इसमें क्रॉस का आ गया है, क्योंकि जो इसमें कनेक्शन होने हैं ऑरेंज टू क्रॉस होने हैं, इसमें स्ट्रेट हुए थे, ऑरेंज टू ऑरेंज होना इसमें सेम है, ऑरेंज टू ऑरेंज ही होना है, बट जो कनेक्शन हो जाएंगे इस टाइम पे हमारे क्रॉस हो जाएंगे। 1 हमारा कहाँ पे है, 1 3 से आएगा, 2 हमारा आएगा किससे, ऑरेंज वाइट, यानी 2 6 से आएगा, और 3 हमारा जो ग्रीन रहेगा वो जाएगा हमारा 1 पे, और हमारा जो 6 था ग्रीन वाइट वो जाएगा हमारा 2 पे। यानी जो कनेक्शन हमें करने हैं इसका हमें कोडिंग याद रखनी है क्रॉस केबल में 1236 या 3612। यानी 1 जो कनेक्ट होगा वो हमारे 3 से कनेक्ट होगा, 2 हमारा कनेक्ट होगा 6 से, 3 हमारा कनेक्ट होगा 1 से, और 6 हमारा कनेक्ट होगा 2 से। या इस कोडिंग को हम इस तरह से याद रख सकते हैं 1326 या 3162। इन दो कोडिंग से हम इनको क्रॉस केबल की कनेक्शन हमें करना है। जैसे बता देता हूँ आपको, इसके लिए जो हमारी 4 वायर रहेंगी आपकी 1 2 3 6 को छोड़ के, हमारी जो बाकी केबल रहेंगी वो स्ट्रेट ही रहेंगी। यानी 4 4 से कनेक्ट होगा, 5 5 से, 7 7 से और 8 8 से हमारा। बट जो बाकी के 4 हैं हमारे, बट जो बाकी के हमारे 4 कनेक्शन, 1 कनेक्ट होगा हमारा 3 से, 2 हमारा कनेक्ट होगा 6 से, 3 कनेक्ट होगा हमारा 1 से, और 6 कनेक्ट होगा हमारा 2 से। तो ये कंडीशन हमारी बनती है 1236 3612। यानी वन साइड हमारा रहेगा 1236, और अदर साइड जो कनेक्टर है उस पर जो हमारा कनेक्शन रहेगा 3612 रहेगा।